दोस्तों गुड मॉर्निंग। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि एक्टिवा हुआ या कोई भी स्कूटी बाइक हुई, उसके अंदर अगर पीछे से खट खट की थोड़ा टाइट आवाज आ रही है, खट खट की कुछ टूटने चीज की आवाज आ रही है, तो आपको सबसे पहले अपने मैकेनिक से ये चेक करवाना है। आपको जो कि दिख रहा होगा सॉकर का बुश, ये जो सॉकर का बुश इसमें लगा हुआ होता है, इस सॉकर का बुश इसमें एकदम फिटेड होता है और इसमें लगा हुआ होता है। देखिए इनका जो है सॉकर बुश कट चुका है, जो कि अब इसको खोलेंगे और लगाएंगे। उसके बाद जितनी भी पीछे की आवाज थी खटर खटर वाली, गड्ढे में पड़ने में जो खटखट आवाज कर रहा था, वो चीज खत्म हो जाएगी। तो अगर आपकी बाइक में ऐसी दिक्कत आ रही है, स्कूटी या एक्टिवा बाइक है आपके पास, तो ये चीज को आप जरूर ध्यान दें और ये चीज चेंज कर दें, आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।